हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मुकेश और आप देख रहे हो जीटी यानी जनरल टिप्स एंड ट्रिक। तो आज का हमारा टॉपिक है वॉल्यूम कंट्रोल पैनल प्रो के बारे में, जो कि लगभग प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करते हो तो आपको $1.5 से ज़्यादा ही देना पड़ता है। उसे हम फ्री में डाउनलोड करेंगे और उसे प्रॉपर तरीके से यूज़ करना भी बताएंगे। तो प्लीज़ दोस्तों, अपने टॉपिक की तरफ पहले चलो। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। तो चलिए हम जानते हैं। तो सबसे पहले हम इसे देख लेते हैं प्ले स्टोर में कि कितना इसका कॉस्ट है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि $1.59 है इसका कॉस्ट। जो यहाँ से आप डाउनलोड करते हो तो आपको परचेज़ करना पड़ेगा इतना $1 देके। तो चलिए हम फ्री में ट्राई करते हैं इसे। तो सबसे पहले हम अपना कोई भी ब्राउज़र खोल लीजिए। मैं क्रोम ब्राउज़र खोलता हूँ। वैसे लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन, आप लिंक पे क्लिक करने के बाद डायरेक्ट यहाँ पे आएंगे और जैसे इस पर आप टैप करेंगे, वॉल्यूम कंट्रोल पैनल प्रो APK लिखा हुआ है, इस पर टैप करेंगे तो आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, इसके लिए मैं डाउनलोड अभी नहीं करूँगा। चलिए मैं उसे इंस्टॉल करता हूँ ऐप को। तो मैंने टाइम बचाने के लिए इसे ऑलरेडी पहले से डाउनलोड कर रखा है ताकि यहाँ पे उतना टाइम ना ले। चलिए इसे इंस्टॉल करते हैं। तो अब इसे ओपन करेंगे। वो जो प्ले स्टोर पे फ्री में आता है वॉल्यूम कंट्रोल पैनल, उसमें आप कस्टमाइज़ नहीं कर सकते। इसमें कस्टमाइज़ का पूरा ऑप्शन मिल जाता है, एड वगैरह नहीं आता है। तो इसी के लिए हम इसे आज बताएंगे आपको। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसे फर्स्ट पे टैप करने के बाद आपको कुछ रिक्वायर्ड परमिशन अलाउ करना होगा। तो यहाँ पे ग्रांट परमिशन पे टैप करेंगे और इसे ऑन कर देंगे। फिर डू नॉट डिस्टर्ब एक्सेस, इसे भी यहाँ से अलाउ कर देंगे। फिर हमारा ये लास्ट है एक्सेसिबिलिटी एक्सेस। यहाँ पे इंस्टॉल सर्विस में आएंगे और यहाँ पे वॉल्यूम पैनल को ऑन कर देंगे। तो हमारा प्रोसेस लगभग हो चुका है। तो अभी देख रहे हैं कि हमारा ऐसे आ रहा है। तो चलिए हम इसे कस्टमाइज़ करके देखते हैं। तो सबसे पहले जो इनेबल लॉन्च शॉर्टकट, इसे हम ओपन करेंगे। शो वॉल्यूम पैनल, तो इसे हम ऐड कर लेते हैं। स्विप ऑफ ट्रेडिंग, इसे ऑफ ही रहने देते हैं। यहाँ पे डार्क मोड है, डार्क मोड को इन सबको छोड़ते हैं हम। सबसे पहले तो इसे स्लाइड कलर चेंज करेंगे। तो फिलहाल मैं यहाँ से ये रख देता हूँ और ये नीचे बैकग्राउंड कलर है, इसे मैं ग्रीन कर देता हूँ। ये आइकॉन कलर है, इसे मैं ये पिंक कर देता हूँ। कर्नल रिड्यूस है कि आप कितने पे रखना चाहते हैं, तो इसे हम 50% पे रखते हैं ताकि सेंटर में रहे। ये आप लेफ़्ट साइड रखना चाहते हो कि राइट साइड रखना चाहते हो, तो मैं जब इसे टेढ़ा करूँ तो लेफ्ट में रहे
और यहाँ पे कंट्रोल कोस्ट वॉल्यूम, तो इसे हम टैप करके इसे अलाउ कर देते हैं। और यहाँ पे वेरिफिकेशन पोजीशन 50 पे है, पैनल स्कैनिंग 100% है, पैनल मर्जिंग 2 dB है। इसे हम 5 पे रखेंगे। शो नोटिफिकेशन पैनल को भी आप रखना चाहते हो तो इसे ऑन कर दीजिए। और ये स्क्रीनशॉट बटन भी, मतलब कि उसी टाइम पे आप स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हो तो उससे भी आप ऑन कर सकते हो अपने मुताबिक। ये हेड सेटिंग शॉर्टकट, इसे हम ऑफ ही रहने देते हैं, बंद रखेंगे क्योंकि कभी जब आप ऊपर का बटन दबाओगे तभी ये लॉन्च होगा। इसके लिए हम नीचे का भी दाबूँ तो भी आए, तो इसके लिए मैं इसे ऑफ ही रहने देता हूँ। पैनल टाइम 3 सेकंड है। स्टार्ट को इसे ऑन कर देते हैं, नेविगेशन बार भी ऑन कर देते हैं। इनवाइट वॉल्यूम बॉटम इसे भी ऑन कर देंगे। फेस क्लोज डायलॉग, और अब यहाँ पे इनेबल ऐप एक्सक्लूसिव, इसे ऑन हम कर देंगे। यहाँ से ऑफ है, इसे हम ऑन कर देते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, लिखा हुआ है दिस ऐप वाज नॉट इंस्टॉलेड फ्रॉम गूगल प्ले स्टोर विल बी शोन विद डिसेबल। तो ये कुछ दिन के बाद यहाँ से भी हट जाएगा, तो प्लीज़ इसे डाउनलोड कर लीजिए अभी। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने जो कलर चूज़ किया है वही आ रहा है यहाँ पे, और हम देख लेते हैं कि हमारा हुआ है या नहीं। यहाँ पे टैप करेंगे तो देखिए अपने हिसाब से आप जो कलर रखोगे वो आएगा। देखिए स्क्रीनशॉट भी काम कर रहा है। तो चलिए, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरे चैनल को।